क्या आपके डिवाइस को मरम्मत की जरूरत है? हम मुफ्त निदान देते हैं। कोई फोन या यात्रा नहीं, आपके दरवाजे से उठाते हैं और वापस लाते हैं। मरम्मत से पहले मूल्य उद्धरण भेजते हैं और आपकी स्वीकृति के बाद ही आगे बढ़ते हैं। सरल, पारदर्शी और पेशेवर। विवरण में लिंक है। रोवेंता RH9638 वैक्यूम क्लीनर के गेटिल को बदलना एक सरल प्रक्रिया है जिसे आप घर पर आसानी से कर सकते हैं। यदि आपका गेटिल खराब हो गया है या काम नहीं कर रहा है तो इसे बदलना आवश्यक है। आइए चरण दर चरण प्रक्रिया शुरू करते हैं। चरण 1, आवश्यक उपकरण तैयार करें। बदलाव के लिए आपको कुछ साधारण उपकरणों की आवश्यकता होगी, जैसे कि स्क्रूड्राइवर, नया गेटिल और कुछ सफाई के उपकरण। सुनिश्चित करें कि आपके पास सही गेटिल है जो आपके मॉडल के लिए उपयुक्त हो। चरण 2, वैक्यूम क्लीनर को बंद करें। सुरक्षा के लिए अपने वैक्यूम क्लीनर को बंद कर दें और इसे किसी भी पावर स्रोत से अनप्लग करें। इससे आपको काम करते समय किसी भी संभावित इलेक्ट्रिक शॉक से बचने में मदद मिलेगी। चरण 3, पुराने गेटिल को हटाएं। गेटिल निकालने के लिए पहले उसे ध्यान से देखें कि वह कैसे लगा हुआ है। अक्सर गेटिल को 1 या 2 स्क्रूज द्वारा सुरक्षित किया जाता है। स्क्रूड्राइवर की मदद से स्क्रूज को हटाएं, फिर गेटिल को धीरे से बाहर खींचें। चरण 4, नया गेटिल लगाएं। अब नए गेटिल को लें और उसे सही ढंग से स्थान पर रखें। सुनिश्चित करें कि वह ठीक से फिक्स हो गया है। स्क्रूज को फिर से लगाएं ताकि गेटिल मजबूती से जुड़ा रहे। चरण 5, चेक करें। बदलाव के बाद सुनिश्चित करें कि गेटिल अच्छी तरह से काम कर रहा है। इसे कुछ मिनटों के लिए चालू करें और देखें कि कोई आवाज या समस्या तो नहीं आ रही है। चरण 6, मुफ्त निदान। यदि आपको किसी भी प्रकार की समस्या का सामना करना पड़ता है तो आप हमारे द्वारा दिए गए मुफ्त निदान सेवा का उपयोग कर सकते हैं। हमारी टीम आपके समस्या का सही समाधान ढूंढने में मदद करेगी। चरण 7, घर पर पिकअप सेवा। यदि आपका वैक्यूम क्लीनर अभी भी काम नहीं कर रहा है तो आप हमारी घर पर पिकअप सेवा का लाभ उठा सकते हैं। हमारे तकनीशियन आपके घर पर आएंगे और समस्या का निदान करेंगे। चरण 8, मूल्य उद्धरण। हमारी सेवा से पहले हम आपको एक मूल्य उद्धरण प्रदान करेंगे ताकि आप जान सकें कि मरम्मत की लागत क्या होगी। यह आपको निर्णय लेने में मदद करेगा। अब आप जानते हैं कि कैसे रोवेंता RH9638 के गेटिल को बदलना है और साथ ही इससे संबंधित सेवाओं का लाभ कैसे उठाना है। क्या आपके डिवाइस को मरम्मत की जरूरत है? हम मुफ्त निदान देते हैं। कोई फोन या यात्रा नहीं, आपके दरवाजे से उठाते हैं और वापस लाते हैं। मरम्मत से पहले मूल्य उद्धरण भेजते हैं और आपकी स्वीकृति के बाद ही आगे बढ़ते हैं। सरल, पारदर्शी और पेशेवर। विवरण में लिंक है।